दोस्तों, क्या आप जानते हैं सांप काटने की दवाई यानी कि एंटीवेनम किस जानवर के खून से बनाई जाती है और इसे कैसे तैयार किया जाता है। इसको बनाने के लिए सबसे पहले सांपों का जहर थोड़ी सी मात्रा में घोड़े के शरीर में इंसर्ट कर दिया जाता है, जिससे कि घोड़े को कोई नुकसान न पहुंचे। कुछ हफ्तों के बाद घोड़े के शरीर से खून लिया जाता है और इसे एंटीबॉडीज बनाई जाती है और एंटीबॉडीज को लैब में शुद्ध करके इंजेक्शन के रूप में तैयार किया जाता है, जिससे हर साल हजारों की संख्या में सांप काटने वाले रोगी का इलाज किया जाता है। दोस्तों, क्या आप लोगों को लगता है घोड़े का खून हम इंसानों के लिए कोई संजीवन बूटी से कम नहीं? एक लाइक जरूर कीजिएगा।